हेलो गाइस, आज की वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों। आप हमारे पास एक एम्पलीफायर दे दो तो इस एम्पलीफायर में जो प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम बड़ी ही अनोखी है। इसमें क्या है, इसमें हमारी जैसे कि हमने यहाँ पर तार लगा दिए दोस्तों, आपको हमिंग का साउंड सुनाई दे रहा होगा। जैसे कि ये वाले हमारे तार हैं, ये वाले तार हैं हमारे बैटरी के। ये वाले तारों को हम अगर इस तरह से लगा देते हैं, पर इसमें हमारा कार्ड वगैरह सब कुछ ऑन है, पर इसमें हमारी हमिंग कंटिन्यू आ रही है। पर ये हमिंग क्यों आ रही है, किस वजह से आ रही है, और आपको एक चीज़ और भी दिखा दूँ, इसमें साउंड नहीं है। इसमें एफ हमारी बज रही है, आवाज़ को हम फुल कर रहे हैं, पर साउंड नहीं है, जैसे कि हमारी एफ यहाँ पर चल रही है। ठीक है दोस्तों, तो अब इसमें ऐसा क्या फॉल्ट है, हम इसमें आपको वॉल्यूम फुल कर दिखाते हैं, वरना आपको लगे कि वॉल्यूम हमारी फुल नहीं। देख सकते दोस्तों, वॉल्यूम भी हमारी फुल है, सब कुछ हमारा सही है, पर हमारी इसमें आवाज़ नहीं आ रही। आवाज़ नहीं आ रही, सिर्फ हमारे हमिंग का साउंड आ रहा है। तो दोस्तों, ये प्रॉब्लम किस तरह से सोल्यूशन कर सकते हैं, इसके बारे में हम आपको इस पूरी वीडियो में बताएंगे। पहले दोस्तों, अगर आपके एम्पलीफायर में इस तरह की प्रॉब्लम आती हो दोस्तों, आपको क्या करना है, पहले तो आपको अपनी ऑडियो को चेक करनी है, आपको अपनी आईसी पर कि हमारी आईसी पर ऑडियो आ रही है नहीं आ रही है। ये हमारी आईसी है। ठीक है दोस्तों, आपको आईसी पे इस तरह चेक कर लेना है। आईसी पे कोई भी नंगी चिमटी लेना है, इस तरह से आप लोग लगाएंगे। अगर हमारी यहाँ पर ऑडियो आ रही है, अब दोस्तों हमारे यहाँ पर तो ऑडियो आ रही, पर दोस्तों हमारी यहाँ पर ऑडियो भी आना चाहिए। यहाँ से यहाँ पर हमने वॉल्यूम इस तरह से फुल कर देते हैं दोस्तों, ये वाली वॉल्यूम हमको फुल कर देना है। उसके बाद आपको चेक करना है हमारी यहाँ पर ऑडियो आना चाहिए। ठीक है दोस्तों, अगर हमारी यहाँ पर ऑडियो आ रही, यहाँ पर ऑडियो नहीं आ रही, इस दौरान आपके हो सकता है तार टूटा हुआ हो, तो आपको प्लेट के पलट के इस तरह से देख लेनी है कि हमारा तार तो कोई नहीं टूटा हुआ है, इसलिए हमारा यहाँ पर कोई भी तार नहीं टूटा हुआ है। जब कोई भी तार हमारा नहीं टूटा हुआ तो उस दौरान हमें क्या करना चाहिए। ठीक है दोस्तों, आपको यहाँ पर वॉल्यूम पे चेक करना है अपनी ऑडियो। ठीक है दोस्तों, इस तरह से हमारी यहाँ पर भी आ रही है ऑडियो। जब हमारी यहाँ पर भी ऑडियो आती हो, तब उसको आपको क्या करना है, इस तरह से कोई भी चिमटी लेना है, टेप लगी हुई, आपको इस तरह की नंगी चिमटी लेना। नंगी चिमटी लोगे तो दोस्तों क्या होगा, आपको इस तरह से अगर लगाओगे भी, ठीक है दोस्तों, तो आपको तब भी हमारी यहाँ पर हमें हमिंग की साउंड देगी। और इस वाली को हम लगाएंगे तो हमारी हमिंग की साउंड सुनाई नहीं देगी। तो आपको इस तरह चिमटी लेनी है और आपको इस तरह लगा के देखनी है। आप देखो दोस्तों, ऑडियो हमारी आने लगी। इसका मतलब हमने यहाँ पर क्या करते हैं, अगर हम कोई भी सॉन्ग वगैरह प्ले करिए, कोई पेन ड्राइव लाएंगे यहाँ पर गानों वाला दोस्तों, हमारा पेन ड्राइव जल्दी कैच भी नहीं करता है दोस्तों। ये पेन ड्राइव हमारा कैच भी नहीं कर रहा है दोस्तों। कोई ना, फिलहाल दोस्तों हम आपको आप ये बताते हैं, हमें यहाँ पर इस तरह से लगाएंगे। हमारी यहाँ पर देख सकते दोस्तों, हमारी यहाँ पर ऑडियो आने लगी। ठीक है दोस्तों, अगर हम इस तरह से लगा रहे हैं, इसे हम पूरी फुल कम कर देंगे। अब देखो दोस्तों, इसका मतलब क्या होता है, ये वॉल्यूम हमारी दोस्तों खराब हो गई। इस चक्कर में इसमें ना ही साउंड आ रही है, ना ही कुछ आ रहा है, बस में हमिंग की प्रॉब्लम आ रही है। और हमिंग की प्रॉब्लम भाई तभी आती है जब हमारी वॉल्यूम खराब हो जाए। ठीक है दोस्तों, और दूसरी प्रॉब्लम तब आती है जब हमारा कहीं से वॉल्यूम, ये प्लेट इस तरह से जैसे हमने यहाँ पर उठा ली, ये हमारी हमिंग आ रही है। ठीक है दोस्तों, अगर ये प्लेट हमारी बॉडी से अटैच नहीं होगी तब भी हमारी हमिंग आएगी, और जब हमारी इसमें अटैच हो जाएगी तब भी हमारी हमिंग बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। देखो दोस्तों, हमने मान लीजिए यहाँ पर हमने प्लेट को अटैच कर दिया। ठीक है दोस्तों, इससे अब दोस्तों हम बॉडी को छूंगे तो हमारी हमिंग नहीं आएगी, और अब दोस्तों हमिंग आने लगेगी। और वैसे दोस्तों हमारी वॉल्यूम होती है, वॉल्यूम को हम फुल कर तो हमारी हमिंग बढ़ जाती है। वो इसीलिए बढ़ती है, वो हमारी वॉल्यूम की जो पिनें होती है अंदर वाली, वो हमारी ख़राब होंगी। जैसे कि ये वाली जो हमारी पिन है, वो हमारी अंदर से घिस जाती है, तब ये हमारी ख़राब हो जाती है। जब ये ख़राब होती है तब हमारी वॉल्यूम काम करना बंद कर दे। इस दौरान क्या करेंगे, हमें अपनी वॉल्यूम को चेंज करना है, ये हमारी प्रॉब्लम बिल्कुल ही सॉल्व हो जाएगी। अगर दोस्तों आप लोग वीडियो अच्छी लगी, वीडियो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। कोई इस तरह वीडियो में लेके आता था, उसमें कोई दोस्तों फॉल्ट नहीं था, ये दोस्तों छोटा था फॉल्ट, आपको बताना बहुत ज़रूरी था। बहुत से लोग ऐसे होते हैं, इन छोटे छोटे फॉल्टों की वजह से अपने 4440 को अच्छा एम्पलीफायर नहीं बना पाते। वो इसीलिए नहीं बना पाते क्योंकि कभी ना कभी वॉल्यूम की प्रॉब्लम रहती है, वॉल्यूम काम नहीं करती है, और उस दौरान आपके पास एक ही वॉल्यूम होती है। तो दोस्तों उसको आपको चेक किस तरह करना है वो मैंने आपको बता दिया। आप लोग चिमटी लेना है, चिमटी को इस तरह से कनेक्ट करोगे तो आप लोग पता लग जाएगा कि हमारी वॉल्यूम ही ख़राब है या हमारी आईसी में प्रॉब्लम है या कुछ भी हमारी प्रॉब्लम। अगर आपको वॉल्यूम चेक करनी है, वॉल्यूम चेक करने का बहुत ही सिंपल तरीका है। अगर दोस्तों कोई भी आपके पास एम्पलीफायर आ रहा है, आपके कस्टमर का एम्पलीफायर आपको सही करना है। ठीक है दोस्तों, अब उन्होंने कह दिया हमारा एम्पलीफायर ठीक करना है, आपको आईसी चेक करके हम आपको इसमें बताना है क्या फॉल्ट है। आपको बैटरी के तार लगाने हैं, आपको सिंपली यहाँ पर 2 रेजिस्टेंस देंगे, 1 2, और इस वाले पे ये है दोस्तों ऑडियो की, इस वाले पे ये वाली। तो आपको इस तरह चेक करना है। अगर हमारी यहाँ पर ऑडियो आ रही है तो आप लोग बाकायदा उन्हें बता सकते हो उनकी वॉल्यूम ख़राब है, यहाँ पर भी आना चाहिए और यहाँ पर भी ऑडियो आना चाहिए। जब हम वॉल्यूम को फुल करते हैं तब, अगर वॉल्यूम फुल करने पर यहाँ पर ऑडियो नहीं आ रही तो समझ लीजिए या तो आपका तार टूटा हुआ या तो आपकी वॉल्यूम ख़राब है। अगर तार नहीं टूटा तो 100% आपकी वॉल्यूम ख़राब है। और ये वाली वॉल्यूम दोस्तों 100% ख़राब होती है, बिल्कुल ही करंट को फ्लो नहीं करती हैं, बिल्कुल ही बंद होती हैं, बिल्कुल ही डेड हो जाती हैं दोस्तों। आई होप दोस्तों आप लोग वीडियो अच्छी लगी, वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना और कर दिया करो दोस्तों को। मैं इस तरह वीडियो लेके आता रहता हूँ दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट दोस्तों, बाय बाय दोस्तों, गुड बाय।